सर इलीगल माइग्रेशन का एक बहुत ही गंभीर मुद्दा है जो पंजाब के नौजवानों से जुड़ा है चेयरमैन साहब पंजाब के प्रवासी पंजाबियों ने विदेश में जाकर बहुत मेहनत की है और बहुत अच्छे रुतबे और कारोबार स्थापित किए और वो हमेशा पंजाब के नौजवानों को अट्रैक्ट करते हैं कि वो भी विदेशों में जाकर अपना अच्छा फ्यूचर बना सकें इस एस्पिरेशन को लेकर जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग का ग्लोबल नेटवर्क चल रहा है उन नौजवानों को एक्सप्लर्ट करने का काम कर रहा है पंजाब से बहुत सारे नौजवानों को झूठ बोलकर गलत जान जानकारी देकर डंकी रूट के रास्ते बाहर लेके जाने का धंधा चलाया जा रहा है और हमने देखा है कि हर महीने कोई ना कोई ऐसा रिपोर्ट आती है जिसमें हमारे पंजाब के नौजवान जंगलों में उस ग्रोह के चुंगल में पकड़े जाते हैं तो मैं सरकार से निवेदन करना चाहूँगा ये नेटवर्क ग्लोबल है ह्यूमन ट्रैफिकिंग का बहुत बड़ा काम कर रहा है और पिछले महीने हमारे पंजाब के कुछ नौजवानों को रशिया में ले जाकर धोखे से जंग के मैदान में भेजा गया और कुछ नौजवानों की जान भी गई है मैं सरकार से दरखास्त करना चाहूँगा कि जो भी नौजवान हमारे ऐसे मामले हमारे सामने आए मैं धन्यवाद भी करना चाहूँगा हमारे एम e. का विदेश मंत्रालय का धन्यवाद करना चाहूँगा जितने भी मामले हमारे ध्यान में आए और हमने डिपार्टमेंट के ध्यान में लाए वो सभी को सुरक्षित वापस लेके आया गया है लेकिन ये ग्रोह लगातार अपना काम कर रहा है मैं सरकार से निवेदन करूंगा कि डंकी रूट के रास्ते ह्यूमन ट्रैफिकिंग का काम जो हो रहा है हमारे देश से उसको बेनकाब करने के लिए एक स्पेशल इन्वेस्टिगे